हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? तो टुडे आई एम गोइंग टू टाइप माय टाइपिंग टेस्ट इन कृतिदेव 010 पर। तो सबसे पहले हम डेट सिलेक्ट करते हैं, हमें 10 तारीख का टेस्ट देना है। उसके बाद क्या करना है हमें, इसके बाद सिलेक्ट पैसेज करना है। सिलेक्ट पैसेज में हम सबसे पहले लेते हैं कौन सा, हार्ड वाला लेते हैं गाइस, हिल्सा का सॉलिडेटरी आंदोलन, लास्ट वाला पैसेज लिया हमने हार्ड वाला। और उस पर देखते हैं गाइस क्या क्या होता है। ओके, नेक्स्ट करते हैं और चलिए शुरू करते हैं गाइस, देखते हैं कितना हमारा नेट स्पीड आता है। और आप वीडियो पर बने रहे गाइस, आपको देखना है कि किस वर्ड में कितना टाइम ज्यादा लग रहा है गाइस, ठीक है। ओके, लेट्स स्टार्ट। इसका पहला माने का नहीं किसी से सोनी जन्मा और मात्र एक दशक में ही बिना रक्तपात के लड़के कम्युनिस्ट वही छोटे कद का हो, मेरी बड़ा दोस्त लगती थी। पोलैंड के प्रथम निर्वाचित राष्ट्रपति बने। उनके दारों ने देश को यूरोप की सबसे तेजी से बढ़ती बढ़ती है बढ़ती उन्होंने रूप
इतिहास। तो गाइज आप देख सकते हैं 38 वर्ड की स्पीड आई है जो कि बेकार है। आपको हिंदी में 40 प्लस तो लानी है गाइज, तभी आपका काम बन सकता है गाइज, ठीक है। लेकिन अभी बढ़ सकती है गाइज, ठीक है स्पीड। तो इस वीडियो में इतना ही। आप वीडियो को लाइक ज़रूर करना गाइज, इससे थोड़ी भी हेल्प हुई हो। और आप डेली एआर पर टाइप करें, ये बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है, वो अच्छी वेबसाइट है गाइज, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू वेरी मच। देखते हैं, एरर एरर तो है नहीं, लेकिन आपको अल्ट की जरूर याद करने का। अल्ट 228 से तय क्या बनता है भक्ति वाला। ओके, बाय बाय, ठीक है।